हटना भैया, सामने से हटना। बारिश ने रुद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया है। बीती रात से लगातार हो रही झमाझम बारिश से कई इलाके जलमग्न हो गए हैं। सिरोंज के अलावा ग्रामीण क्षेत्रों की स्थिति भी बदतर है। यहाँ पर केथन डैम लबालब हो जाने के कारण केथन नदी उफान पर है। केथन नदी के किनारे बसे अधिकांश इलाकों में पानी भर गया है। पानी भरने से कई लोग प्रभावित हुए हैं जो सुरक्षित स्थानों पर अब पहुँच रहे हैं। वहीं तलैया की अगर हम बात की जाए तो तलैया की स्थिति भी पूर्व की तरह हो चुकी है। यहाँ पर भी कई घरों में पानी भर गया है। वहीं प्रशासन भी अलर्ट के मूड में आ गया है। कई जगहों पर प्रशासन ने सुरक्षित इंतजामों पर पहुंचाने की अब व्यवस्था शुरू कर दी है। सिरोंज से ये बड़ी खबर इस समय हम आपको बता रहे हैं कि सिरोंज में बीती रात से झमाझम बारिश हो रही है। बारिश के कारण कई इलाकों में पानी भर गया है। वहीं सिरोंज का छरछरा चलने के कारण केथन डैम में भी, केथन नदी में भी पानी आ गया है और बड़ी संख्या में लोग प्रभावित हुए हैं। तो